नमस्कार दोस्तों, सीपी निषाद बिल्डिंग ट्रेनिंग गोरखपुर में आप सभी को दिल से फिर से स्वागत है मेरे वीडियो में। देखिए फिर से मैं लेके हाजिर हूँ। एक मेरे भाई जो है, क्या नाम आपका? राजकुमार यादव जी। इनकी फ्लाइट है रसिया के लिए। आप कहाँ जा रहे हैं? रसिया। कहाँ से आप हैं? बिहार से, सिवान से। अच्छा, आप ये बताइए हमको पासपोर्ट कितना दिन महीने पहले दिए थे? 2 महीने लगे। 2 महीना और 3 महीने के अंदर ही आपका ये काम हो गया है। आपका कौन सा वीजा हम दिए हैं? एम्प्लॉयमेंट दिया। दोस्तों देख सकते हैं, हमारे दर्शकों को कुछ बता सकते हैं आपका काम कैसे हुआ? आप लोग आइए, काम करिए, बहुत अच्छा काम कराते हैं। और आपका जो भी कुछ पैसा कौड़ी था, अगर नहीं है उसमें भी कुछ सहूलियत मिला कि नहीं मिला? कोई आपसे जोर जबरदस्ती नहीं, कुछ नहीं। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह हमारे ऑफिस पे जुड़िए दोस्तों और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से अच्छा रिक्वायरमेंट लेकर के, अच्छा फ्लाइट के साथ। ऑल द बेस्ट, जाइए रसिया अप्लाई कीजिए।